हेलो एवरीवन, दिस इज़ अवर वीडियो लेक्चर 7। ओके एंड वी हैव कम्प्लीटेड सम न्यूमेरिकल टिल नाउ। ओके दोज वर रियली इम्पोर्टेंट वन। ओके सो टुडे वी आर गोइंग टू सी द नेक्स्ट थिंग, आवर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ओके नाउ बिफोर दैट, ऑन पेज नंबर 7 वी आर गोइंग टू सी द यूज योर ब्रेन पावर क्वेश्चन, वेयर इन इट इज़ आस्किंग दैट suppose we all know that according to Newton's law of gravitation every object attracts every other object. Okay, now what is the meaning of this, right? We have already seen, like we have seen the formula F is equal to G into m1 m2 upon r square, right? So m1 m2 were the masses of two objects which were attracting each other, right? So now what is asking, thus if the earth attracts an apple towards itself, means agar earth apple ko niche khinch rahi hai khud ki taraf, then the apple also attracts the earth, right? Because our what is the definition, every two objects on earth or every two objects the universe attracts each other, right? So agar earth apple ko khinch rahi hai to apple bhi earth ko khinch raha hoga. Yes, valid question, right? Towards itself and with the some force, right? कुछ force के साथ उसको खींच रहा होगा. Why then does the apple fall towards the earth, but earth does not move towards the apple? What is asking is कि apple ही earth की तरफ क्यों खींचा जाता है, earth apple की तरफ खींची क्यों नहीं जाती, right? Now we know the answer of it, right? Mass of earth is far, far, far greater than the mass of apple, right? It is not like that ki apple is not applying any force on the earth. It is applying, but that is really negligible, okay? It we cannot count it, okay? So here, the earth mass is far, far greater than the apple. That's why it is attracting the apple towards itself, right? Okay, and the gravitational force due to the earth also acts on the moon because of its revolves around the sun. We all know, right? So moon pe bhi earth ka gravitation force jo hai wo act hota hai, right? Or we all know that moon is our natural satellite, and also we send some artificial satellites also in earth orbits, right? So same similar situation exists for artificial satellites also, right? So earth attracts them towards itself. Them means moon and artificial satellites, right? Unlike the falling apple, jaisa falling apple niche girta hai earth pe, why do not they fall on earth? They means moon or आर्टिफिशियल सैटेलाइट नीचे क्यों नहीं गिरते? वी नो द आंसर, वी हैव सीन दिस इन सेंट्रीपिटल फोर्स सेक्शन, राइट? बिकॉज मून एंड आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हैव वेलोसिटी, ओके? इट इज रिवॉल्विंग इन ऑर्बिट, ओके? दैट्स व्हाई दे आर इन अ बाइंडिंग. वी हैव सीन द एक्सपेरिमेंट ऑफ स्टोन एंड स्ट्रिंग, ओके? दैट्स व्हाई देयर इज सम इंटरनल फोर्स विच इज attracting towards itself, means center of earth, and it has a velocity. If it doesn't have velocity, what would have happened? If this velocity was not there, suppose moon and artificial satellites don't have or doesn't have velocity, then they would have fallen on the earth, okay? Agar unko velocity nahi hoti, agar moon prithvi ke earth ke राउंड घूमता नहीं या सैटेलाइट घूमता नहीं, उसको वेलोसिटी नहीं होती, तो वो नीचे गिर जाता. किस पे? अर्थ पे, बिकॉज ऑफ द अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स. यही इसका बोलना है. मून हैज अ वेलोसिटी, दैट्स व्हाई इट इज नॉट फॉलिंग ऑन अर्थ. एप्पल डजंट हैव वेलोसिटी, दैट मच वेलोसिटी, इट हैज सम वेलोसिटी, राइट? इफ यू थ्रो द एप्पल इट विल ऑल्सो फॉल डाउन, बट एप्पल इज ऑन अ ट्री राइट नाउ, एंड इफ बिकॉज ऑफ द ग्रेविटेशनल फोर्स इट विल अट्रैक्ट टुवर्ड्स द अर्थ. दैट इज अ सिंपल रीजन, एंड अर्थ हैज अ फार फार ग्रेटर और मोर मास दैन द एप्पल. दैट्स वाई इट इज नॉट गेटिंग अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द एप्पल, एंड एप्पल इज गेटिंग अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द अर्थ. दैट इज द रीजन. ओके, वील सी द नेक्स्ट सेक्शन. ओके, या ओ हियर,
एज यू कैन सी नाउ द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, ओके, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ओके, अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन. वी ऑल नो व्हाट इज द एक्सेलरेशन मीन, ओके, एक्सेलरेशन इज द चेंज इन वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ओके. नाउ वी ऑल नो दैट एक्सेलरेशन विल हैपन व्हेन ड्यू टू द फोर्स, राइट? इफ एनी ऑब्जेक्ट इज गेटिंग अप्लाइड बाई एनी फोर्स, इट विल एक्सपीरियंस अ एक्सेलरेशन, इट विल गेट एक्सेलरेटेड सिंपली. सो सिमिलरली हियर वी ऑल नो अर्थ एग्जर्ट्स ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट्स नियर इट, राइट? ऑब्जेक्ट्स पे अर्थ या ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई करती है, राइट, एग्जर्ट करती है. अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ द मोशन, अ फोर्स एक्टिंग ऑन अ बॉडी रिजल्ट्स इन इट्स एक्सेलरेशन. वी हैव सीन दिस लॉ, द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इम्प्रेस फोर्स एंड इट टेक प्लेस अलॉन्ग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो. दैट वॉज इज करेक्ट स्टेटमेंट, बट हियर वॉट इज सेइंग, अ फोर्स इज एक्टिंग ऑन अ बॉडी रिजल्ट्स इन इट्स एक्सेलरेशन. मतलब अगर किसी बॉडी पे हम फोर्स अप्लाई करते हैं, एक्ट करते हैं, तो उसका एक्सेलरेशन होता है. एक्सेलरेशन मतलब वो सामने जाती है, राइट? ठीक है. दस द ग्रेविटेशनल फोर्स ड्यू टू द अर्थ ऑन द बॉडी रिजल्ट्स इन इज एक्सेलरेशन. दिस इज द इम्पॉर्टेंट लाइन, राइट? अब हमको सबको पता है, जो भी ऑब्जेक्ट है, हमने एप्पल देखा, राइट, एप्पल पे ग्रेविटेशनल फोर्स हो रहा है. एप्पल पहले क्या था, ट्री को लगा हुआ था, राइट, ट्री को लगा हुआ था. जैसे ही वो उस ट्री से छूट गया, नीचे आके गिरा, राइट. क्यों गिरा? बिकॉज एप्पल पे ग्रेविटेशनल फोर्स आ रहा है, राइट. और ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से उसका एक्सेलरेशन हुआ है. क्या हुआ है? एक्सेलरेशन, राइट. सो एप्पल को अर्थ की तरफ लाने में किसका हाथ है? ग्रेविटेशनल फोर्स का. बट उसका एक्सेलरेशन भी किसने किया? ग्रेविटेशनल फोर्स ने किया. उस एक्सेलरेशन को हम क्या बोलते हैं फिर? वी कॉल दैट एक्सेलरेशन इज कॉल्ड, दैट एक्सेलरेशन इज कॉल्ड एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एंड इट इज डिनोटेड बाय स्मॉल जी. ओके, इट इज जनरल बाय स्मॉल जी. वी हैव अगेन 1 g, दैट इज ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट, यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कॉन्स्टेंट. इट इज 6.63 टेन टू पावर माइनस 11. वी नो दैट, राइट? ओके, सो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अर्थ जिस भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ एक्सेलरेट करेगी, उसको हम क्या बोल रहे थे? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, राइट. एक्सेलरेशन इज अ वेक्टर, दैट मीन्स, वेक्टर मीन्स इट हैज बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन. ओके, इसको बोथ है, मैग्नीट्यूड भी डायरेक्शन है, ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, राइट. ओके, हम जब कुछ भी एप्पल या बॉल नीचे से ऊपर थ्रो करेंगे, तो उसका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निगेटिव रहेगा, राइट, बिकॉज वो अर्थ अर्थ किधर खींचता है? बॉल को नीचे, राइट, और हम फेंक किधर रहे हैं? ऊपर. तो वो निगेटिव रहेगा ना, राइट, क्योंकि हम विरुद्ध जा रहे हैं, है ना. और अगर कोई भी चीज़ या ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिरता है, तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स के डायरेक्शन के तरफ है, राइट. सो वो पॉजिटिव रहेगा, है ना. वही है, हम अगर अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो अपोजिट, पॉजिटिव में जाएंगे तो पॉजिटिव, राइट. सो एक्सेलरेशन इज अ वेक्टर. एज द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन एनी ऑब्जेक्ट ड्यू टू द अर्थ इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ अर्थ, द डायरेक्शन ऑफ द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज ऑल्सो डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ अर्थ. यही है वर्टिकुलर, जो मैंने बोला, क्योंकि हम सबको पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ अर्थ, मतलब वो वर्टिकली डाउनवर्ड्स है. तो ऊपर से गिरने वाली चीज का एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होता है? पॉजिटिव. याद रखना, ऊपर से गिरने वाली चीज का एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पॉजिटिव होता है, और नीचे से ऊपर फेंके जाने वाली चीज का, ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निगेटिव होता है. ओके, वर्टिकली डाउनवर्ड्स पॉजिटिव, वर्टिकली अपवर्ड्स निगेटिव. ओके, नाउ वी विल सी सम थिंक अबाउट इट क्वेश्चन. व्हाट वुड हैपन इफ देयर वेयर नो ग्रेविटी? क्या होता अगर वहाँ पे ग्रेविटी नहीं होती, अगर कहीं पे भी ग्रेविटी नहीं होती? सबसे पहले तो रीज़न रहता कि हमारी जो गैलेक्सी है, यूनिवर्स है, यही फॉर्म नहीं होता, राइट. सन के अराउंड देयर विल बी नो मूमेंट्स, और देयर विल बी नो प्लैनेट्स लाइक मार्स और प्लूटो, राइट, वेनस, लाइक दैट. द सैटर्न विल नॉट रिवॉल्विंग, वुड नॉट हैव बीन रिवॉल्विंग राउंड द सन, बिकॉज देयर इज अ ग्रेविटी. दैट्स वाई दिज ऑल थिंग्स आर एट प्रॉपर प्लेस एंड फंक्शनिंग अकॉर्डिंग टू द लॉज, राइट.
बट अगर वहाँ पे ग्रेविटी नहीं होती तो एक भी प्लैनेट किसी सन के रिवॉल्विंग राउंड घूम नहीं रहा होता, मून अपने पृथ्वी के राउंड घूम नहीं रहा होता, हम सैटेलाइट्स भेज नहीं पाते थे, वो घूम नहीं पाते थे। पहली बात तो हम फ्लोट हुए रहते क्योंकि हमको कोई भी बाइंडिंग फोर्स नीचे नहीं खींचता, राइट? ग्रेविटी है, दैट्स वाई वी ऑल आर ऑन द ग्राउंड, अदरवाइज वी वुड हैव बीन फ्लोट, राइट? वी ऑल नो, राइट? वी हैव सीन इन अ स्पेस दैट देर इज नो ग्रेविटी, इट इज रियली डिफिकल्ट टू मैनेज आवर सेल्फ ऑन अर्थ, ओके? दैट्स वाई वी आर एबल टू वॉक, वी आर एबल टू रन, वी आर एबल टू जंप, वॉट एवर द एक्टिविटी विच वी आर डूइंग राइट नाउ, इट इज बिकॉज ऑफ द ग्रेविटी। इफ द ग्रेविटी ग्रेविटी वर नो देयर, देन इट वुड हैव बीन वेरी डिफिकल्ट टू वॉक, रन, और टू सेंड अ सैटेलाइट इन द ऑर्बिट ऑफ द अर्थ और एनी वेयर, राइट? सो दैट इज द सो यू कैन राइट इट इन अ सब्जेक्टिव वे, इन अ करेक्ट वे, राइट? सो दैट इज द रीजन वॉट वुड हैव बीन हैपन इफ देयर वर नो ग्रेविटी, राइट? सेकेंड वन, वॉट वुड हैपन इफ द वैल्यू ऑफ जी वॉज ट्वाइस एज लार्ज? इट इज रियली सिंपल, राइट? वी नो दिस फॉर्मूला, एफ इज इक्वल टू जी एम एम अपॉन आर स्क्वायर, राइट? अगर जी का वैल्यू डबल कर देता तो एफ भी डबल होता, राइट? सो यहाँ का इसका आंसर क्या आएगा? डबल। द ग्रेविटेशन फोर्स विल बी डबल इफ द वैल्यू ऑफ जी इज ट्वाइस, अगर अगर जी का वैल्यू ट्वाइस है, दो कर देंगे तो फोर्स भी डबल हो जाएगा, राइट? ठीक है, सिंपल। नाउ वी विल सी द डेरिवेशन ऑफ हाउ टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, ओके? लेट्स सी। नाउ वी हैव टू सी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ जी ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, ओके? नाउ विल सी दिस डेरिवेशन एंड वॉट इज द वैल्यू ऑफ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ओके? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ओके? नाउ विल सी, अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, वी ऑल नो, राइट? ग्रेविटेशनल फोर्स इज इक्वल टू जी एम एम अपॉन आर स्क्वेयर, ओके? वॉट इज जी? वी ऑल नो ग्रेविटेशन कॉन्स्टेंट। वॉट इज एम? एम इज द मास ऑफ अर्थ, एम इज द मास ऑफ अर्थ, ओके? वॉट इज स्मॉल एम? स्मॉल एम इज द मास ऑफ द ऑब्जेक्ट, मास ऑफ द ऑब्जेक्ट, राइट? सपोज एप्पल वी सी इन एग्जाम्पल, राइट? एम इज द मास ऑफ ऑब्जेक्ट, ओके? आर इज इक्वल टू द डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड द ऑब्जेक्ट, ओके? दिस आर इज इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड द ऑब्जेक्ट, वी ऑल नो, राइट? नाउ वी विल सी द सेकंड लॉ, वी ऑल्सो नो द अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ, राइट? एफ इज इक्वल टू एम जी, वी ऑल नो दैट इज जी इज इक्वल टू ए, राइट? एक्सेलरेशन, देन जी जी इज इक्वल टू एक्स दिस जी इज इक्वल टू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, दैट्स वाई आई रिप्लेस ए बाई जी, ओके? दैट वॉज ऑल्सो एक्सेलरेशन, दिस इज ऑल्सो एक्सेलरेशन, बट दिस एक्सेलरेशन इज ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स, दैट्स वाई आई रिप्लेस ए बाई जी ओवर हियर, दैट्स वाई एफ इज इक्वल टू एम इन टू जी, ओके? नाउ व्हाट विल डू, वी हैव टू इक्वेशंस, वन एंड टू, एंड वी विल पुट दिस इक्वेशन टू इन इक्वेशन वन, ओके? नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एफ? एम इन टू जी। नाउ व्हाट विल डू, वी विल रिप्लेस दिस एफ बाय एम इन टू जी। सो नाउ पुटिंग वैल्यू ऑफ इक्वेशन टू इन इक्वेशन वन, ओके? व्हाट विल हैपन? दिस एम जी इज इक्वल टू जी एम एम अपॉन आर स्क्वेयर, वी विल सी अगेन। हम एक बार फिर से देखते, हमने क्या किया, इस एफ की जगह पे एम जी रख दिया क्योंकि एफ का वैल्यू एम जी है, राइट? उल्टा भी कर सकते लेकिन एक सही करने के लिए हम ऐसा करेंगे, एम इंटू जी जी एम एम अपॉन आर स्क्योर, तो एम इंटू जी जी एम एम अपॉन आर स्क्योर, राइट? नाउ यू कैन सी स्मॉल एम गेट कैंसिल ओवर हियर, ओके? स्मॉल एम गेट कैंसिल, सो व्हाट वी हैव राइट नाउ इज जी इज इक्वल टू जी एम अपॉन आर स्क्वेयर, जी एम अपॉन आर स्क्वेयर। नाउ दिस आर इज स्मॉल, राइट? दिस आर इज अ डिस्टेंस। नाउ आई विल शो यू, नाउ सपोज दिस इज द अर्थ सरफेस, दिस इज द अर्थ सरफेस, वी ऑल नो बट आई एम टेकिंग द दिस इज द अर्थ सरफेस, राइट? अर्थ सरफेस एंड दिस इज द ऑब्जेक्ट एनीथिंग, ओके? नाउ द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू इज दिस आर, ओके? नाउ सपोज दिस ऑब्जेक्ट इज ऑन अर्थ, नाउ सपोज दिस ऑब्जेक्ट इज ऑन अर्थ, ये अर्थ का सेंटर है, इज अर्थ का सेंटर के और ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस क्या है? रेडियस ऑफ अर्थ, कैपिटल आर। अब ये ऑब्जेक्ट यहाँ से निकल गया, नीचे आ गया अर्थ के सरफेस से, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा? कैपिटल आर। तो यही यहाँ पे बोलना है। नाउ इफ द ऑब्जेक्ट इज सिचुएटेड ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ देन स्मॉल आर इज इक्वल टू कैपिटल आर, राइट? बिकॉज ये आर यहाँ से निकल जाएगा,
क्योंकि अभी ये नीचे आ गया है और यहाँ ये सेंटर है और ये सरफेस है, इन दोनों के बीच का अंतर क्या रहेगा? कैपिटल आर, राइट। कैपिटल आर मीन्स रेडियस ऑफ द अर्थ, सो आर विल गेट रिप्लेस बाय कैपिटल आर, वेयर आर इज द रेडियस ऑफ अर्थ एंड द इक्वेशन, दिस इक्वेशन बिकम जी इज इक्वल टू जी एम अपॉन स्मॉल आर विल रिप्लेस बाय कैपिटल आर, इट विल बिकम कैपिटल आर स्क्वेयर। ओके, नाउ वी विल सी वॉट इज हाउ विल कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी। ओके, now here you can see over here is, now putting the value of actual values of g m and r, we all know what is the value of g in the previous equation, 6.67 into 10 raised to the power minus 11, okay, into 6, this is the value of mass of earth, 6 into 10 raised to power 24 upon 6.4 into 10 raised to power 6 cos square, this is the value of radius of earth, okay. Now we'll see. Okay, now we will do the calculation. We all know, right? We have seen it previously, right? What we will do, we will take this power part in the right side, okay, and this part on the left side, okay, equal, and then we will take 6.67 into 6 into 10 to power minus 11 10 to power 24 upon, we will separate this square, 6.4 cos square into 10 to power 6 cos square, okay. Now what will happen? We will calculate this 6.676. What is the value? 40.02. What is the square of 6.4? 40.96. If you divide 40.02 by, okay, now we'll see here. We'll see this next part. Okay, here. Now we'll separate this 10 to the power minus 11. This is in equal into. That's why this 24 will be in plus. Okay, and this 10 to the power 6 into 2 will be 12. Okay. Now, if you divide 40.02 by 40.96, we will get 0.977. Okay, into. Now, if we subtract minus 11 from plus 24, we will get 10 to the power 13. Okay, and below 10 to the power 12. Now, we have this value. Now, what we will do? We will take this 10 to the power plus 12 in numerator, right? Numerator will become 10 to power minus 12 because it was plus over here. If you take into numerator, it will become 10 to power minus 12. Okay, now this value as it is into 10 to power 13 minus, okay, we all know in power, in multiplication, it will get subtracted or added, right? So here 13 minus 12 will be 1. Okay, so 0.977 into 10 to power 1. Okay, this is 10. This is nothing but 10. Okay, so if you multiply 0.977 by 10, it will become 9.77. Okay, this is the value of G on Earth, right? 9.77. Okay, we also take it as 9.8. Sometimes you will get 9.8 because this value is not constant throughout the Earth surface. We will see in the next one, next topic, how this value will get changed, but for now you can consider this G as a 9.77 for this example. Whenever you get this example or derivation in exam, you should get this value 9.77 meter per second square. Okay, so this is about the derivation calculation part. Please keep in mind that you don't miss anything, and rest it is really simple. Okay, now we will see the second one. Now in the can you tell section, you can see over here is what is asking is, what would be the value of G on the surface of earth if its mass was twice. Okay, क्या बोल रहा है कि G का वैल्यू, acceleration due to gravity का वैल्यू on the surface of earth, earth के surface पे क्या रहेगा अगर उसका मास ये वाले फॉर्मूला में उसका मास डबल हो जाए. ओके, एंड इट्स रेडियस इज हाफ, अगर एन उसकी रेडियस क्या हो जाए, हाफ, मतलब दिस मास विल बी डबल, एम इज इक्वल टू ट्वाइस एम एंड आर इज इक्वल टू हाफ आर. ओके, नाउ वी विल सी दिस पार्ट आल्सो. ओके, नाउ वी विल टेक टू कंडीशंस ओवर हियर. गिवन क्या है हम लोगों को, सेकंड कंडीशन में हम दो कंडीशन लेंगे अभी. फर्स्ट, सेकंड कंडीशन क्या बोलता है, सेकंड कंडीशन इज इक्वल टू ट्वाइस एम वन, मतलब अगर
करंट मास से उसका आने वाला मास डबल हो जाए, ओके, मतलब एम टू इज इक्वल टू ट्वाइस एम वन, ओके, एंड आर टू जो है इज इक्वल टू हाफ आर वन, मतलब जो करंट कंडीशन है, रेडियस है करंट, वो हाफ हो जाए, है ना, मतलब आर टू क्या हो जाएगा, हाफ। तो हम दो इक्वेशन लिखते हैं करंट वाला, करंट क्या है, नाउ करंट जी वन इज इक्वल टू जी, जी इज कॉन्स्टेंट, इट विल नॉट बिकम जी वन, ओके। तो जी वन इज इक्वल टू कैपिटल जी इन टू एम वन अपन आर वन स्क्वायर, दिस इज द करंट कंडीशन, राइट। नाउ व्हाट इज सेइंग, जी टू इज इक्वल टू, दिस इज द सब्सिक्वेंट कंडीशन, ये दूसरी वाली कंडीशन, इसमें क्या बोल रहा है, अगर उसका वैल्यू अगर हम देख लेते हैं, जी इज इक्वल टू एम टू अपॉन आर टू स्क्वेयर। अब ये क्या बोल रहा है, आने वाले कंडीशन में एम टू का वैल्यू अगर ट्वाइस एम हो गया तो, और आर टू का वैल्यू हमने हाफ कर दिया था दूसरी कंडीशन में, ओके, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन को लेते हैं, इक्वेशन टू इम्प्लाइज इक्वेशन टू इक्वल्स टू जी टू इक्वल्स टू जी ट्वाइस एम वन अपॉन हाफ आर वन होल स्क्वायर। अब मैंने ये कैसे लाया, आप ऊपर देख पा रहे हो, राइट, एम टू का वैल्यू क्या है, ट्वाइस एम वन, मैंने एम टू का वैल्यू निकाल के ट्वाइस एम वन लिख दिया, राइट। आप यहाँ पे देख पा रहे हो आर टू का वैल्यू क्या है, हाफ आर वन, मैंने आर टू का वैल्यू निकाल के हाफ लगा दिया, हाफ आर वन, राइट। तो आर टू निकल गया, अभी जी टू के इसमें एम वन ला लिया मैंने, राइट। नाउ व्हाट विल हैपन, जी टू इक्वल टू टू मैंने बाहर निकाला, टू इंटू जी एम वन, वन वन बाय हाफ का, वन बाय टू का स्क्वायर क्या होगा, वन बाय फोर, टू का स्क्वायर ऐसा करेंगे उसको, देखो यहाँ पे वन बाय टू ये ऐसा होगा, राइट, और ये आर वन ऐसा होगा, राइट। सो वन बाय टू विल बी वन बाय फोर इंटू आर वन स्क्वायर, सॉरी दिस विल बी लाइक दिस, ओके। सो दैट इज वाई 2 इंटू जी एम वन अपॉन आर वन, नाउ वी विल रीअरेंज इट, वी ऑल नो दिस इज कॉन्स्टेंट एंड वी कैन टेक इट आउट साइड, राइट। सो वाट विल डू, दो के नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, हम इसको रीअरेंज करेंगे, 2 अपॉन वन इंटू दिस फोर इज इन डिनोमिनेटर, दैट्स वाई इट विल गो इन न्यूमिनेटर, ओके। 2 इन 2 अपॉन वन इंटू फोर अपॉन वन, ओके, इंटू जी एम वन अपॉन आर वन स्क्वेयर, वी ऑल नो दिस जी एम वन अपॉन आर वन स्क्वेयर इज समथिंग, वॉट इज द वैल्यू ऑफ जी एम वन अपॉन आर वन स्क्वायर इज जी वन, सो वी विल रिप्लेस दिस वैल्यू, ओके, वी कैन पुट, हम इस वैल्यू की जगह पे जी लिख सकते हैं, जी वन लिख सकते हैं, येस और नो, राइट। सो वी कैन राइट जी एम वन अपॉन आर स्क्वेयर, ओके, एंड कैन रिप्लेस इट बाय जी वन, ओके। सो वॉट वॉट इज द वैल्यू, टू इंटू फोर, नेक्स्ट स्टेप विल बी टू इंटू फोर विल बी एट, एंड जी एम वन अपन आर वन स्क्वेयर विल बी जी वन, सो जी टू इज इक्वल टू एट इंटू जी वन, ओके, वॉट इट विल बी, जी टू इज इक्वल टू एट इंटू जी वन, मतलब जो सेकंड कंडीशन है वो करंट के एट टाइम्स लार्जर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इफ द वैल्यू ऑफ मास इज डबल एंड रेडियस इफ हाफ, द करंट द सब्सिक्वेंट जी टू, मतलब आने वाला जो जी टू है, विल बी एट टाइम्स बिगर देन द स्मॉलर जी वन, मतलब मास अगर डबल कर देते हैं तो जी वन का वैल्यू क्या था अपना, पहले हमने निकाला 9.77 इंटू एट हो जाएगा, ठीक है। तो यही इसका डेरिवेशन है, तो ये आप लोग फिर से देखना एंड प्रैक्टिस दिस, ओके। नाउ वी विल सी व्हाट विल हैपन इफ यू चेंज द वैल्यू ऑफ जी ऑन सर्टन कंडीशन, ओके, विल सी ओवर हियर, ओके। या ओके, वेरिएशन इन वैल्यू ऑफ जी, वेरिएशन इन वैल्यू ऑफ जी, मतलब जी के वैल्यू में क्या क्या वेरिएशन हो सकते हैं। सबसे पहला वेरिएशन हम देखते हैं, चेंजेस क्या हो सकते हैं, जी की वैल्यू क्या चेंज हो सकती है, कहाँ पे चेंज हो सकती है। पहले देखो, चेंज अलोंग द सरफेस ऑफ द अर्थ, मतलब जो अर्थ का सरफेस है उसके उस पर अर्थ दिस जी का वैल्यू, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू कैसे चेंज होगा, ठीक है, अर्थ के सरफेस पे। तो हम देखते हैं क्या है, विल द वैल्यू ऑफ जी बी द सेम एवरीवेयर ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, नहीं, ये क्या पूछ रहा है कि जी का जो वैल्यू है
अर्थ के सरफेस पे सेम रहेगा क्या एवरीवेयर? नहीं। क्यों नहीं रहेगा? जी का वैल्यू 9.77 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, अर्थ के सरफेस पे क्यों सेम नहीं रहेगा? दैट इज द क्वेश्चन। ओके नाउ वी विल सी द रीजन इज दैट, इसका कारण ये है कि द शेप ऑफ द अर्थ इज नॉट एग्जैक्टली स्फेरिकल। ओके हम देखते हैं इसका क्या बोलना है। जो हमारा अर्थ है, अब इसको स्पीयर समझेगा राइट, ये ऐसा एग्जैक्टली सर्कल या फिर ऐसा स्पीयर में नहीं है राइट। थोड़ा सा क्या होता है कि इट इज लाइक एन एग। ओके समथिंग समटाइम्स इट इज लाइक एन एग। ओके सो वी कॉल दिस पॉइंट एज अ पोल, वी ऑल यू मस्ट बी नोइंग दैट वी कॉल दिस एज अ पॉइंट पोल एंड दिस इज द इक्वेटर, दिस इज द इक्वेटर। ओके नाउ विल सी नाउ व्हाट इज सेइंग। ओके इट इज नॉट एक्चुअली स्फेरिकल एंड द सो द डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ फ्रॉम इज सेंटर्स डिफर्स समवॉट फ्रॉम द प्लेस टू प्लेस। यही इसका बोलना है। सपोज ये अर्थ है और अर्थ का ये जो पॉइंट है सेंटर, आप देख पाओगे ये थोड़ा सा बड़ा हुआ है राइट। दिस एरिया इज दिस लेंथ इज मोर देन दिस लेंथ। ओके पोल के लेंथ से दिस लेंथ इज मोर, दिस थोड़ा सा बल्ज है मतलब ये मोटा हुआ है, ये थोड़ा पतला हो गया राइट। ये थोड़ा ज़्यादा है, ये थोड़ा पतला है राइट। तो वही उसका बोलना है कि जो डिस्टेंस है अर्थ का वो प्लेस टू प्लेस कम होते जाता है राइट। मतलब यहाँ पे अगर R1 होगा तो यहाँ पे R2 R3 R4, तो हर जगह पे क्या है सरफेस सेम नहीं है, इसका वही बोलना है ठीक है। ड्यू टू इट्स रोटेशन, इट्स मीन्स अर्थ का रोटेशन, इट्स मीन्स अर्थ का रोटेशन द अर्थ बल्जेस, बल्जेस मतलब मोटा होना, एट द इक्वेटर, इक्वेटर पे क्या होती है मोटी हो जाती है। ओके एंड इट्स फ्लैटर एट द पोल्स, फ्लैट मतलब पतला, फ्लैटर्स एट द पोल्स जो मैंने बताया अभी। सो अब उसका क्या है, इट्स रेडियस इज लार्जेस्ट एज द इक्वेटर। हमने अभी देखा है कि रेडियस इज लार्जेस्ट मतलब इक्वेटर पे वो मोटी हो जाती है करके उसका रेडियस क्या होता है बड़ा रहता है। एंड स्मॉलेस्ट एट द पोल्स, पोल्स पे क्या होता है छोटी हो जाती है फ्लैटर, तो उसका क्या होता है वहाँ पे डिस्टेंस कम रहता है राइट। द वैल्यू ऑफ जी इज दस एट हाइएस्ट एट द पोल्स एंड डिक्रीजेज स्लोली विद डिक्रीजिंग लैटिट्यूड, इट लोएस्ट एज इक्वेटर। हम देखते हैं इसने क्या बोला है राइट, ये क्या बोल रहा है। हमने फॉर्मूला देखा है जी का, जी इक्वल्स टू जी एम अपॉन आर स्क्वेयर राइट। अब ये देखना, जब भी ऐसा इक्वेशन रहेगा, जब कभी भी ऐसा इक्वेशन रहेगा जो भी न्यूमरेटर का वैल्यू है, जो भी न्यूमरेटर में है वो बढ़ाओगे तो ये लेफ्ट साइड का बढ़ेगा, मीन्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, उसको क्या बोलते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ओके सिंपल भाषा में ये कम करोगे तो ये कम होगा, इट इज़ कॉल्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बढ़ाओगे तो बढ़ेगा, कम करोगे तो कम करोगा, मतलब अगर मैं मास बढ़ाऊँगा तो जी बढ़ेगा, जी बढ़ाऊँगा तो ये छोटा वाला जी बढ़ेगा राइट। अगर मैं इसको मास को कम करूँगा तो ये जी कम होगा, जी को कम करूँगा तो ये स्मॉल जी कम होगा राइट। लेकिन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल के केस में ऐसा नहीं होता है। वेन एवर समथिंग इज इन डिनोमिनेटर, इफ वी इंक्रीज द आर दिस जी विल डिक्रीज। ओके अगर हम आर को बढ़ाते हैं तो जी कम हो जाएगा, अगर हम इसको छोटा करते हैं तो ये बढ़ जाएगा ठीक है, उल्टा होता है। लेकिन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के केस में ऐसा नहीं रहता, ये बढ़ाओगे तो ये बढ़ेगा, कम करोगे तो कम होगा। इन्वर्सली के केस में बढ़ाओगे तो कम होगा, कम करोगे तो बढ़ेगा राइट, इसका वही बोलना है। अब ये क्या बोल रहा है, इक्वेटर पे पृथ्वी मोटी होने के कारण इक्वेटर पे इसका रेडियस ज़्यादा रहेगा, ओके डिस्टेंस ज़्यादा रहेगा और पोल पे कम रहेगा, यही बोलना है। अब जिस जगह पे कम रहेगा उस जगह पे जी ज़्यादा रहेगा, और जिस जगह पे रेडियस ज़्यादा रहेगा उस जगह पे जी कम होगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ये इसका बोलना है। सो इक्वेटर पे जी का वैल्यू कम होता है और पोल पे जी का वैल्यू ज़्यादा होता है बिकॉज ऑफ द रेडियस। इक्वेटर पे रेडियस कम ज़्यादा होती है, पोल पे रेडियस कम होती है, कम रेडियस माने ज़्यादा जी और ज़्यादा रेडियस माने कम जी। ओके यही इसका लॉजिक है। तो हमने इसका एक पार्ट देखा। ओके इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल सी व्हाट विल बी द चेंजेस इन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बिकॉज ऑफ हाइट। ओके
So this is all for this lecture. In the next lecture, we will start from this point, change with height. Thank you.